रात के पछले पहर जो पूरा शहर नींद के धीरों में डूब चुका था, मैं अपने कमरे की खिड़की के पास बैठा। एक पुराना रेडियो सुन रहा था। वो रेडियो कभी साफ आवाज देता, कभी शोर में डूब जाता और कभी अचानक खामोश हो जाता। कॉल गुल मेरी मोहब्बत की तरह मैंने आस्था से इसकी आवाज बढ़ाई तो किसी पुराने गीत की मधुर धुन न भरी। वही धुन जो कभी तुम्हें बहुत पसंद थी और फिर न जाने क्यों पूरा कमरा तुम्हारी याद से भर गया। कितनी अजीब बात है ना, कुछ आवाजें वक्त गुजरने के बाद भी दिल थे अंदर, वी से ही गूंजती रहती है फटते अंदर। ऐसी ही एक अधूरी धुन बन चुकी है जो खत्म होने के बाद भी खामोश नहीं होती। मुझे आज भी वो पहली जब हम देर तक फोन पर बात करते रहे थे, तुम हंस रहे थे और मैं तुम्हारी हंसी सुनते हुए खामोशी से अपनी जिंदगी तुम्हारे नाम करता जा रहा था। इस रात इस रात मुझे पहली बार ये एहसास हुआ था कि शायद दुनिया में मेरे लिए भी कोई अपना मौजूद है। तुम्हारे साथ हर चीज कितनी रोशन लगती थी, बारिश मौसीकी लगती थी, रातें ख्वाब जैसी महसूस होती थी और चांद तुम्हारी आंखों की तरह नरम लगता था। हम घंटों बातें कर पनहते, अपने ख्वाब बनाते और फिर खामोश होकर सिर्फ एक दूसरे की सांसें सुनते रहते।
सवालों से लंबी होने लगे। मैं हर बार अपने दिल को यही समझाता रहा कि मोहब्बत इतनी आसानी से खत्म नहीं होती, मगर हकीकत मेरे यकीन से ज्यादा तिल्ख थी। तुम्हारा दिल मुझसे दूर जा चुका था, फिर वो रात आई जिसने मेरे अंदर सब कुछ खामोश कर दिया। तुमने बहुत सुकून से कहा अब हमें यहीं रुक जाना चाहिए। बस एक जुमले ने मेरे दिल की सारी धुनी तोड़ दे। उस रात मैं बहुत देर तक जागता रहा। खिड़की के बाहर बारिश हो रही थी और अंदर मेरे ख्वाब आहिस्ता आहिस्ता टूट रहे थे। मुझे पहली बार ये एहसास हुआ कि बाज जुदाइयां सिर्फ इंसान को अदास नहीं करती, वो उसके अंदर हमेशा के लिए एक शोर छुड़ जाती है। तुम्हारे बाद मैं पहले जैसा नहीं रहा। गीत अदास लगते हैं, बारिश बोझ लगती है और खुशियाँ किसी टूटे हुए रेडियो की तरह धिनमिली महसूस होती हैं। लोग आज भी मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट देख लेते हैं, मगर उन्हें किया मालूम कि मेरे अंदर एक वीरान रेडियो आबाद है, जहाँ सिर्फ तुम्हारी याद बार बार बजती रहती।